तो वही उसको करना उधर से कुछ उसको भी गहराई कराएंगे, लेकिन थोड़ा सा चौड़ाई कर, चौड़ाई से थोड़ा चौड़ाई कर, ये अपना ही जमीन है। वो तो ठीक है, बीच बीच में लग रहा है, वो तो ठीक ही है, इधर ही पानी उठने वाला है। रख दीजिए रख